बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव के पास घना जंगल था। उस गांव में एक धोबी रहता था। उसके पास एक गधा भी था जिसका नाम था भोला। भोला नाम का गधा बहुत ही सीधा सादा और मेहनती था, लेकिन उसमें एक दोष था, वह थोड़ा मूर्ख था। वह जो भी सुनता बिना सोचे समझे उस पर विश्वास कर लेता। धोबी हर दिन गधे पर कपड़े लादकर नदी के किनारे ले जाता और कपड़े धोने के बाद वापस गांव लौटता। धोबी भोले से बहुत खुश था क्योंकि वह मेहनत करता था, मगर धीरे धीरे भोले के मन में भी जंगल घूमने और नई नई चीजें देखने की इच्छा जागी। वह मन ही मन सोचता, क्या मैं हमेशा ऐसे ही बोझ ढोता रहूंगा? क्या मैं कभी जंगल में मस्ती नहीं कर पाऊंगा? एक दिन धोबी ने शेर की मरी हुई खाल जंगल में पड़ी देखी। उसे देखकर उसके मन में एक योजना आई। उसने शेर की खाल उठाई और अपनी गधे भोले के शरीर पर उड़ा दी। अब भोला दूर से देखने पर ठीक शेर जैसा दिखता था। धोबी ने हंसते हुए कहा, भोला, अब तुम शेर लग रहे हो। अगर तुम जंगल में जाओगे तो सभी जानवर डर जाएंगे और तुम जहां चाहोगे वहां घूम सकोगे। भोला बहुत खुश हुआ। उसके मन में घमंड भी आ गया। वह बोला, अब तो मैं शेर बन गया हूँ। अब मैं जंगल का राजा हूँ। धोबी ने कहा, सुनो भोला, एक बात याद रखना, जब जंगल में घूमो तो कभी ढेंचू ढेंचू मत करना। अगर तुम्हारी आवाज सुन ली तो सब समझ जाएंगे कि तुम असली शेर नहीं हो। भोला बोला, मैं समझ गया मालिक, मैं बिल्कुल चुप रहूंगा। अगले दिन भोला शेर की खाल ओढ़कर जंगल की ओर निकल पड़ा। जंगल में उसे देखकर खरगोश, हिरन, लोमड़ी, बंदर, सियार सभी डरकर भागने लगे। वे आपस में कहने लगे, अरे बचो, शेर आ गया है। भोला को यह देख बहुत मजा आया। वह मन ही मन सोचने लगा, देखो, मैं तो शेर ही बन गया हूँ। धीरे धीरे जंगल के सारे जानवरों में यह बात फैल गई कि शेर जंगल में लौट आया है। सब जानवर अपने अपने बिलों और गुफाओं में छुप गए। भोला शान से जंगल में इधर उधर घूमता रहा। उसे घास के खेत दिखे तो उसने खूब ताजी हरी घास खाई। पर कुछ दिन बाद उसे मजा आने के साथ साथ घमंड भी होने लगा। एक दिन वह एक तालाब के पास पहुंचा। वहां बंदर, खरगोश और लोमड़ी बैठे थे। सब उसे देखकर डर कर भागने लगे। भोला मन ही मन खुश हुआ, लेकिन तभी उसे मजाक सूझा। वह बोला, क्यों ना मैं ढेंचू ढेंचू करके इनको और डराऊं। उसे धोबी की बात याद आई, लेकिन उसका दिमागी मूर्खता उस पर हावी हो गई। वह जोर से ढेंचू ढेंचू करने लगा। सारे जानवर ठहर गए। उन्होंने एक दूसरे की ओर देखा। बंदर बोला, अरे ये तो गधे की आवाज है। खरगोश बोला, हाँ, ये तो शेर नहीं, गधा है जो शेर की खाल ओढ़े हुए है। लोमड़ी ने कहा, तो चलो इसे सबक सिखाते हैं। सभी जानवर मिलकर उसके पास दौड़े और शेर की खाल खींच ली। अब सभी ने देख लिया कि वह तो गधा है। सभी जानवरों ने मिलकर उसे खूब डांटा और कहा, मूर्ख गधे, तुमने हमें मूर्ख बनाया, अब भुगतो अपनी सजा। तभी वहां असली शेर आ गया। शेर ने गधे को देखा और गुस्से से दहाड़ा, तुमने मेरी खाल क्यों पहनी थी? जंगल में मुझे बदनाम किया। गधा डर के मारे कांपने लगा। वह बोला, माफ कर दो महाराज, मैं तो बस मजे कर रहा था, मुझे शेर बनने का शौक चढ़ गया था। शेर ने कहा, मूर्ख गधे, शेर बनने के लिए सिर्फ खाल पहनना काफी नहीं है, ताकत, साहस और समझदारी भी होनी चाहिए। तुम्हारी जैसी मूर्खता शेरों के नाम को भी कलंकित करती है। फिर शेर ने जोर से दहाड़ा और भोला डर के मारे वहां से भाग खड़ा हुआ। उसके शरीर से शेर की खाल भी उतर गई थी। वह जंगल से भागकर सीधा धोबी के पास पहुंचा और सारी बात बताई। धोबी ने गुस्से से कहा, मैंने तुझे चेतावनी दी थी कि आवाज मत निकालना, लेकिन तू तो मूर्ख है। इस मूर्खता का नतीजा भुगत कर आया ना। भोला शर्मिंदा होकर सिर झुकाकर खड़ा रहा। उसने मन ही मन सोचा, मैंने बहुत बड़ी गलती की। मैं जैसा हूँ वैसा ही अच्छा हूँ। गधा बनकर मेहनत करना ही मेरे लिए सही है। दूसरों की नकल करना मूर्खता है। इसके बाद से भोला कभी भी शेर बनने की कोशिश नहीं करता था। वह ईमानदारी से धोबी का काम करता रहा और अपने भाग्य से संतुष्ट रहने लगा।